আসসালামু আলাইকুম দর্শক আজ আমরা একজন অসহায় মা বোনের কথা শুনব যে বোনটি দ্বিতীয় চার বছর হয়েছে তার স্বামীর দুটি কন্যা সন্তান রেখে তাকে রেখে চলে গেছে এবং কি তার কোনো খোঁজখবর নেয় না আসলে তার জীবনের খুবই কষ্ট তার মা ইন্ডিয়ার বাবা বাঙালি তা আসলে সে হিন্দি ভাষায় খুবই সুন্দরভাবে কথা বলতে পারে তো আপনারা যারা মানে আমাদের একটু ভিন্ন টাইপের এই প্রতিবেদনটা তিনি হিন্দি ভাষায় কথা বলবে আমরা বাংলা ভাষায় তাকে প্রশ্ন করব তো আমরা এই বোনটির কথা শুনি আসসালামু আলাইকুম ওয়ালাইকুম আসসালাম কেমন আছেন ভালো না কেন আমাদের পোস্টের জন্য আমি ভালো না বুঝছে তো আপনি তো হিন্দি ভাষা খুব ভালো জানেন তো আমরা প্রশ্ন করব আপনাকে বাংলা ভাষায় আপনি হিন্দি ভাষায় উত্তর দিবেন ঠিক আছে জি आच्छा, आच्छा जीवन क्यों भलो ना मेरा जिंदगी अच्छा नहीं है इसलिए कि मैं बहुत कष्ट करे हूं और इसलिए आप लोग अगर सुनना चाहते हैं मेरा हिंदी बात तो हम आप लोग को बोलेंगे आप लोग के आंख में आंसू आ जाएगा अच्छा इसीलिए मेरा दिल के बाद दिल में रखना चाहते हैं अच्छा तो ये छोटो बेल्ला माँ मारा गया

ঠিক আছে আপনার ছোট কত বয়সে আপনার মামারা গেছে বয়স কত তখন আপনার মামার আছে ব্যাস সাড়ে তিনটা তিন বছরের টাইমে আপনার মামারা গেছে জি আচ্ছা তো তিন বছরের টাইমে যখন আপনার মামারা যায়। এরপর আপনার বাবা কি আর একটি বিয়ে করেছে জি আচ্ছা তো সেই মা কি আপনাকে আদর যত্ন করতো কি না মাদের থাক মানে উৎপাত দিলছে ভালো রাস্তা থাক भीतर से अंतर से भालो नहीं था उसके लिए क्योंकि हम तो सतेला बेटी है अगर अपना बेटी रहते उसका अपना पेट कर रहते तब वो हमसे प्यार करती लेकिन हम तो सतेला बेटी है इसीलिए हमसे मैंने मेरा बाबा का सामने वो हमसे प्यार करती थी आ बेटी आ आदर उधर करती थी और लेकिन जब सामने जाए फिर मेरा बात काम में जाए फिर हमसे हमको मार धार करते रहती थी कपड़ा तक नहीं पहनते थे माता भी नहीं असड़ा देती थी ऐसा करती थी अत्याचार शुरू लेकिन फिर भी हम प्यार करती है ले -ले खाना नहीं देती थी लेकिन फिर भी किसी को नहीं बोले तो की कारण है अपना के माधुर्ग तो हम छोटा है हमको बोरी ये काम करो वो काम करो हमने सक्रे करने मार मार के हमको बोरी करने होगा

पाँव में पूरा मार गिरा लिए गरम गरम मार फिर भी हम बोले नहीं मोहम्मत मारो बाकी मेरे को बो, नहीं बोले कि हाँ पाँव में मार गिर गया तुम जाओ सो जाओ बस लगा दे रहे फिर भी हम किए क्योंकि मार का डर से हम मेरा माँ को बोले नहीं मोहम्मत मारिए हम आपसे माफी मांग रहे तो बोलिए फिर भी हम कष्ट करके थे और रह करके हम बोले नहीं हम जवान लड़की जुगदी जुदी चला जाएंगे कहीं तो हमारा माँ का बाप का मान सम्मान चला जाएगा और इज्जत चला जाएगा इसीलिए हम नहीं जाते थे हमको घर से धक्का मार के बाहर भेज दे रही है फिर भी हम बोले नहीं जाएंगे माँ हम आप ही के पास रहेंगे खाट के नीचे सो जाते थे छोटा में और उन लोग खाट के ऊपर में सो के हम नीचे में सो के फिर बोले घर में सो फिर भी मुसते थे सब काम कर दे लास्ट में पंद्रह बच्चर हुआ उसके बाद मेरा माँ हमको আচ্ছা আমরা আরেকটু আপনার পিছনের কথা যাই আপনার মায়ের কোনো কথা মনে পড়ে মা কেমন নিজের মা যেই মা আপনাকে দশ মাস 10 দিন গর্ভে নিয়েছে সে মায়ের কোনো কথা মনে আছে সে কত কেমন আপনার কি মায়ের কোন বিষয়টা আপনার বেশি মনে পড়ে একটু বলবেন বলো मेरा पेट का जो बच्चा है उसको भी आदम ने करते उतना ना मेरा सवर को लगता है आदम करे नमाज पाजो वक्त पढ़ के मेरा माँ का नाम में दुआ किए और बोलते है अल्लाह मेरा माँ को अच्छा रखिएगा अल्लाह अच्छा। माँ का तरह अल्लाह सा दुश्मन को किसी को ऐसा माँ नहीं दो सौत माँ और अपना माँ तो माँ दिल से प्यार करता है अच्छा मायर जन तो जमन जोटुकू जानी मेरा मायर कथा भूलते माँ अनेक मा, आदर करते तो हम जो हाँ। हम जो मेरा माँ का एक तो गाना बनाया अगर आप लोग सुनना चाहते हैं तो हम बोलेंगे लेकिन आप लोग गुस्सा मत मानिएगा बोले बोलो ठीक है कितना सताते थे कितना जलाते थे वाले वो है जिनकी माही है मेरे दिल में भी मेरा माँ का प्यार है सुबह शाम अल्लाह मेरे माँ को रखना सरा सुबह माँ तिल तिल दिल को समझा लेते हैं मां तेरे बिना मुझको तो दुनिया अंधा আচ্ছা এই গানটা কি অন্য কারো কাছ থেকে শিখেছেন না নিজে মন থেকে এই গানটা আপনি

माता ने पैसे रुट जाता लेकिन ये सच किसी को नहीं बोलते अपना दिल में रखते एक दिन ऊपर वाला का पास तो सभी को जाना है, है? आज और दस बच्चे बात हो आज, आज आपसे झूठ बोल करके हम दो रुपया खा लेंगे उनसे पांच सौ खा लेंगे उससे एक हजार खा लेंगे लेकिन हम अपना पास क्या जवाब देंगे बोलिए तो हम हक हाँ खाना चाहते हैं हलाल खाना खाना चाहते हैं और आप लोग अगर खुशी से मदद करना चाहते हैं तो दो पैसा कीजिए हम अपना बच्चा को उठ खड़ा करके आदमी बना दें उसके बाद हम अपना अल्लाह का बात चला जाएंगे लेकिन अल्लाह माफ करो। हम जिंदगी तो में चीटिंग बांट पर करके नहीं कहना चाहते हम लोग मुसलमान बिहारी है लेकिन हम लोग नहीं चाहते कि किसी का धोखा बांट पर करके कहा। आप लोग का अगर खुशी है तो हमको दीजिएगा कुछ साह जो हम यहाँ आंचल पसार के आप लोग के पास दुआ करेंगे दुआ करके बोलेंगे अल्लाह आप लोग को अच्छा रखो अच्छा एह, तो आपके बीए होलो कौतो वर्षो बयस চর শোদ বছর বছর মানে বিয়ের বয়স পনেরো বছর হয়েছে পনেরো বছর হে আপনার সন্তানদের বয়স কত পদ বছর তিন বছর হুয়া আচ্ছা হ্যাঁ तो मेरा लड़की साढ़े तीन बच्छर का, एक तो, एक तो का उसको रात आदमी का घर में दे दिया। हम बोले बेटा रे दिन जमाना खराब है कहा रखेंगे कहा खिलाएंगे तुमको और हम तो बाड़ी वाला का घर में मना करो हम कस्टो मस्टो करके दो महीना का घर भाड़ा बच गया और फिर छोटा बच्चा है उसको पालेंगे कहाँ से तो तुम आदमी के घर में रातें दिन रह जाओ हमको पैसा वैसा नहीं लगेगा अच्छा तो ये यूट्यूब चैनल है क्या अपनी इसमें आए हैं इसलिए कि आप लोग जीता करिएगा तो बहुत बड़ा मेहरबानी होगा और अगर नहीं करिएगा तो अस्सलाम वालेकुम असलाम सलाज्जो सबसे बड़ा है। अच्छा तो YouTube चैनल पे तो अपने तो अपने साथ जोगा जी जो व्यवस्था हां मोबाइल है मोबाइल नंबर है आप जो कर सकते हैं आप आप मोबाइल में मेरा भी किया हुआ है। आप जुदी आपको जुदी दिल चाहा, तो आप हमें दे सकते हैं हम आपके लिए दुआ तो सब कुछ तो दे, देने सुने आपके दुके च देने चाह रहे इसलिए कि हम इज्जत से पेट में खाना चाहते हैं पेट मेरा जुदी हम मर जाए हम खाना खाएंगे ना जाकर के आदमी से मेरा कुछ आता जाता नहीं अच्छा। नंबर तो हम बोल नहीं सकते लेकिन आप लोग बोल दीजिएगा तो बहुत बड़ा मेहरबानी होगा क्योंकि हम आगे तो मोबाइल उबेल नहीं व्यवहार कर रहे थे बाढ़ी एक तो मोबाइल दिया है तुम फोन में हम लोग से बातचीत करते फोन नंबर खुबी कष्ट जीवन আমাদের সমাজে অনেক বৃত্তশালীরা আছেন আপনারা যারা হিন্দি ভাষা বুঝেন হ্যাঁ তারা অবশ্যই এই বোনের বুক ফাটা কান্নাগুলো বুঝতে পারবেন তো আমরা তার বাংলা ভাষায় আরেকটি প্রতিবেদন করব আরেকটি প্রতিবেদন আপনারা আমাদের দেখতে পারবেন তো আমরা এই এই ভিডিওতে তার ফোন নাম্বারটি বলে দিচ্ছি সেই ফোন নাম্বার বলতে পারে না জিরো ওয়ান নাইন তিনটা সেভেন সিক্স নাইন এইট ফোর সিক্স আবার বলছি জিরো তো সেভেন সিক্স যারা এই বোনটিকে সহযোগিতা করতে চান এই নাম্বারে বিকাশ করা আছে আপনারা তাকে একটু সহযোগিতা করবেন তারপর এই যে আপনার স্বামী আপনাকে রেখে গেল কেন কি কারণ হাজার রুপিয়া আপনার মাকে তো अच्छा ये हजार रुपया नहीं देने सके बस मौद गांजा खाऊ करके बोल रहा हम चले जाएंगे हम बोले देखो मेरा मालूम बोले 50000 টাকা दिएছেন देने होगा उसको मैंने देवर कथा चलो अच्छा तो... तो मेरा माँ बाप नहीं देने सका मैंने टॉपिक नहीं है देने का अच्छा ना देवर कारण ये की आपनते रखे चले गए जी अच्छा কত বছর তার সাথে সংসার করেছেন সংসার किए हम 5 বছর उससे संसार किए हम्म

नार्गिस जी अच्छा तो आपना ये जे ए वीडियो टी ज़रा देख बे अमादे जारा दोषों तो करा देख बे तादेव उद्दिष्ट किचु बोला रासे तादेव की किचु बोल बे वो लोग देखने से अगर वो लोग हमसे बात करना चाहेगा तो बोलेंगे भाई ऐसा ऐसा समस्या है आप तो मेरा वीडियो में सब कुछ सुने हैं सब कुछ देखे हैं हम ना कोई चोरी कर रहे ना बाटबारी कर रहे ना हम किसी से कोई गलत किए हैं ঠিক আছে আপু আপনাকে ধন্যবাদ দর্শক আপনারা যারা দেখছেন এই নারিস আপুর ভিডিও তার মা আমরা আবার বলছি সে বাঙালি তার বাবা বাঙালি তার মা ইন্ডিয়ান এই কারণে মায়ের কাছ থেকে সাড়ে তিন বছর বয়সে তার মা মারা গেছে

আপনাকে যদি তারা হেল্প করতে চায় তারা যদি নিতে চায় আপনি যাবেন না আচ্ছা তো দর্শক আপনারা সকলে ভালো থাকবেন নার্গিস আপু আপনি ভালো থাকবেন আসসালাম